तो वैसे तो बहुत सारे लोग स्नोर करते हैं या खर्राटे लेते हैं सोते हुए। क्या मतलब सबको कोई ना कोई डिग्री ऑफ स्लीप एपनिया होता है, जो भी जी। खर्राटे लेते हैं? मैम खर्राटे लेने वाले सब पेशेंट्स को स्लीप एपनिया नहीं होता। कुछ पेशेंट्स ऐसे भी होते हैं जिनको कि साइनसाइटिस है या किसी भी वजह से नाक बंद है या टॉन्सिल्स काफी ज्यादा बड़े हैं। बच्चों में जैसे एडेनॉइड्स काफी बड़े हैं तो उनको भी खर्राटे की प्रॉब्लम होती है, ऑल्दो जरूरी नहीं है कि उनको स्लीप एपनिया ही हो।